वेलकम बैक टू माय चैनल। आप सभी को मेरे चैनल पर फिर से स्वागत है। कि आप यहाँ से अपना मामा के घर जाइएगा तो कैसे जाइएगा? बस से। और अभी बताइए कि आप कलकत्ता जाइएगा या तो रांची जाइएगा या तो मुंबई जाइएगा, किस साधन से जाइएगा? ट्रेन से या तो एरोप्लेन से। बढ़िया। ये जो हम लोग एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं, एक जगह से दूसरी जगह जा रहे हैं, जिस साधन के द्वारा जा रहे हैं, हम लोग तो कोई साधन यूज कर रहे हैं, उसको कहते हैं, साधन को क्या कहते हैं? वाहन, या इंग्लिश में कहते हैं व्हीकल। तो हम लोग जानेंगे आज कोई तरह का व्हीकल्स का नाम, क्या क्या व्हीकल्स है, क्या क्या वाहन है। आप लोग बहुत सारे जानेंगे, जैसे आप लोग देखते हैं टेम्पो, ऑटो, बस। आज हम लोग कई तरह का वाहन के बारे में जानेंगे। ठीक है, चलिए आइए पिक्चर में देखिए। पहले देखिए यहाँ पर दो बैल गाड़ी पीछे, इसको कहते हैं बैलगाड़ी। ये गाड़ी यूज होता है अक्सर गांव में धान ढोने के लिए। जो खेती होता है, खेती को बैलगाड़ी से ढोया जाता है। बैलगाड़ी को इंग्लिश में कहते हैं बुलक कार्ट। क्या कहते हैं? बुलक कार्ट। उसके बाद देखो यहाँ पर है क्या? कैमल। कैमल मतलब ऊंट। ऊंट का गाड़ी, ऊंट गाड़ी, कैमल कार्ट। क्या है? कैमल कार्ट। इसके बाद है टंगा। क्या है? टंगा। ये क्या है? घोड़ा। घोड़ा जो गाड़ी को खींचता है उसको क्या कहते हैं? टंगा। इसके बाद है इधर देखो ट्रक। क्या है? ट्रक। ट्रक तो सब देखे होंगे, देखे ना? हाँ। इसके बाद है क्या? मोटरसाइकिल। कौन कौन देखे? इसके बाद है बाईसाइकिल। बाईसाइकिल तो कौन कौन जानते हैं चलाने? हाँ, हम तो देखे हैं, जगन्नाथ चलाता है, राजू चलाता है, घर पुष्पा तुलसी सब कोई चलाता है साइकिल। इसके बाद है स्कूटर। क्या है ये? स्कूटर। ये क्या है? ऑटो रिक्शो। क्या है? ऑटो रिक्शो। ऑटो रिक्शो इंग्लिश में, हिंदी में है ऑटो रिक्शा। ये है क्या? कॉन्क्रीट मिक्सर। ये किस काम में लगता जानते हैं? कॉन्क्रीट मिक्सर। आप लोग देखे हैं कभी कोई पुल बन रहा है, कोई ओवरब्रिज बन रहा है, उसमें एक बड़ा सा गाड़ी आलू सीमेंट सब एकदम एक साथ मिक्स करता है। ये वाला जो पीछे लगा रहता है ना, इससे ये है कॉन्क्रीट मिक्सर। इसके बाद देखो ये है जीप। आप लोग जीप देखे हैं? कहाँ देखे हैं बोलिए तो? पुलिस का गाड़ी है ना। इसके बाद है बस। बस तो सभी को चढ़े हैं, है ना? मामा के घर जाते हैं पर भी बस से ही। उसके बाद है फायर इंजन। क्या है ये? फायर इंजन, दमकल वाहन। क्या है? दमकल वाहन। किस चीज में यूज होता है बोलो तो राजू? हाँ, कहीं भी अगर आग लगता है तो ये गाड़ी आता है। इसका काम है आग को बुझाने के लिए। कहीं पर अगर आग लग जाता है तो आग को बुझाने के लिए ये काम आता है। इसके बाद है कार। ठीक है, कार तो देखे हैं। इसके बाद है ट्रैक्टर। खेती का जो जमीन है उसको तैयार करता है, देखे है ना। इसके बाद है क्या है? रेलगाड़ी, ट्रेन। क्या है? ट्रेन। हम लोग अगर यहाँ से कलकत्ता जाएंगे या तो दिल्ली जाएंगे तो हम लोग ट्रेन का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके बाद है क्या है? एम्बुलेंस। ये एक ऐसा गाड़ी है जिसको बहुत ही इमरजेंसी में हम लोग इसको यूज करते हैं। अगर मान लीजिए आपका गांव में या आपका शहर में कोई बीमार पड़ गया, 102 डायल करते हैं और सीधा एम्बुलेंस घर आता है। एम्बुलेंस क्या का काम है? कोई भी अगर इमरजेंसी में बीमार पड़ जाता है तो उसको हॉस्पिटल ले जाता है एम्बुलेंस से। इसके बाद है हेलीकॉप्टर। ठीक है। इसके बाद है एरोप्लेन। एरोप्लेन एयरपोर्ट में देखे होंगे, टीवी में देखे होंगे।
कौन कौन देखे हैं? हाँ, इसके बाद इधर देखिए, ये है याक, ये कीड़ा नौका। इसके बाद है क्रूजर, ये बड़ा सा जहाज होता है। ये क्या है? हॉट एयर बैलून। ये क्या है? हॉट एयर बैलून। ये बैलून मतलब एक गैस टाइप का है, यहाँ से गैस निकलता है और इसको एक जगह से दूसरी जगह लेके जाता है। ये है स्टीमर, ये है रॉकेट, अंतरिक्ष यान, स्पेस शटल। ये क्या है? रॉकेट, हिंदी है अंतरिक्ष यान, स्पेस शटल। तो आप लोग बहुत सारा वाहन के बारे में जाने, है ना? किसी के घर में आग लगी है तो कौन सा वाहन आएगा आग बुझाने के लिए? बोलो, कौन सा गाड़ी आएगा? राजू बताओ तो, यहाँ पर आके कौन सा गाड़ी आएगा आग बुझाने के लिए? हाँ, फायर इंजन, दमकल वाहन। वेरी गुड, ठीक है। जाइए यहाँ पर परवीन, आप इधर आके बताइए कि यहाँ पर मानिए किसी का अचानक तबीयत खराब हो गई तो कौन गाड़ी यूज होगा तबीयत खराब होने से? बताइए। हाँ, कौन वाहन यूज होगा? एम्बुलेंस। Thank you for watching. Please subscribe my channel.